Assalamu alaikum. My name is Dr. Muattar Hanif, and I'm also the moderator for today's live session. And here we have today with us Dr. S.M. Kaiser. He's Secretary General of Pakistan Medical Association Center. So thank you, sir, so much for your time and taking time out for us from your busy schedule. Thank you very much. Thank you very much for inviting me in your program. Thank you. Is it the English language program or? Sir, anything that is feasible with you, okay. We can go with the Urdu and English as much as you okay. like. So, according to the statistics provided by Ministry of National Health Services Regulation Coordination, Government of Pakistan, we have 3,277 confirmed cases and 50 people have lost their lives. So, how are you looking at the situation right now? I think because we don't have so much facilities for testing the people, so we have we cannot say the actual number of cases in Pakistan. But fortunately, the severity what we assume or we see clinically, the severity of the disease is not so much aggressive. So this is a very good situation in Pakistan, but what I feel that the number of cases is more as we are having at the moment, and it will increase. Couple of weeks before, and according to that situation, we feel that it will increase. The number of cases will increase. Sir, there's obviously a lot of steps that are taken by the government, you know, regarding isolation wards and everything. Are you satisfied with all those steps? To some extent, it's good. But, you know, as a Secretary General, Pakistan Medical Association, we have informed the government and the general public that, and it was 22nd of January 2020, there is a virus in Wuhan city, China, where six people have died. So the government of Pakistan should take extraordinary care, because the students from Pakistan and the businessmen and the other community are freely moving from Pakistan to China and China to Pakistan for their individual work. And it was on 22nd of January 2020. After that, the government has installed the thermal scanner, and we also requested for the quarantine to be established at the entry point where the people are coming in Pakistan, like the airport, seaport, and the border of the Pakistan, so that you can just keep that the passengers for 14 days in quarantine, and after that, after having all the investigations and all the precautionary measures, they can be allowed to go to their places. But unfortunately, the thermal scan was definitely installed, but I don't know it was perfectly doing its function or not. But the cases of cases of corona was increasing, but fortunately, and we can say that there were only 2-3 cases diagnosed in Pakistan, in Karachi rather, I can say, those who came from China. Then after that, not a single case we recovered, we diagnosed any case the people coming from China. The problem is when the Taftan airport was open, and the people coming from other places like Iran and Afghanistan, then the number of cases increased, because there were no strategy, there were no quarantine, there were no which we feel, the public feels, and people tell us that this is the problem, and because of that cases is multiplying. Some people, people coming from Dubai, even Dubai, the people are coming here, and they infected most of the people. So that the person to person in Pakistan, it's increases. This is absolutely a new behavior of the virus, because in Wuhan, it is seems that person to person, when the increases, but
the people coming from outside. But in Pakistan, the people coming in Pakistan, they are diagnosed as a coronavirus positive. But the people who are living in Pakistan, who do not go abroad or anywhere outside the country, they also diagnose as a corona positive. So this is the situation in Pakistan, and we hope for the best. I hope the government is doing its best, but we have increasing the number of cases here. Ab main umeed karunga ki inshallah Allah behtar karega. Sir, abhi recently jo hai doctors protest pe ja rahe hain because of lack of personal protective equipment or safety kits. How are you looking at this situation? This is very unfortunate. This is very, very unfortunate. And main do hafte pehle se main warn karna hai, and I am continuously talking on the media. I am writing to the Prime Minister and the CM of all the four provinces that please protect the doctors. Agar ye doctors jo border pe aapka corona virus se lad rahe hain without weapon, inko weapon dein. They must have the PPE, personal protective equipment. Without PPE, they cannot protect themselves. To agar doctor hi bimar ho gaye aur wo sare ke sare chale gaye ICU mein, और बाकी लोग जो बचे और वो डर के मारे घर चले गए, then the system will collapse and the poor people of Pakistan will suffer, and this will be very unfortunate if this happen in Pakistan. So my request through you also, the authority, the responsibilities of the government should immediately provide the PPE and all the kits which protect the doctor from coronavirus. Otherwise, the doctors are also infected. अगर किसी का इनमें से डॉक्टरों को मैंने कहा है इस लेटर में भी कि इनका टेस्ट कराया जाए तो इसमें से बहुत सारे डॉक्टर्स कोरोना पॉजिटिव होंगे, तो अगर वो कोरोना पॉजिटिव हैं तो वो बहुत सारे मरीजों को भी लगा रहे हैं. और ये एक थिंकिंग होती है कि ये किट्स जो है, ये जो PPE है, they only required to the doctors who are examining the corona patient or who are working in the ICU with the corona patient. No. This kits is also required to all the doctors who are examine or who are diagnosing or checking the patient who are non-corona patient. So, जो लोग corona patient नहीं हैं, doctors उनको देख रहे हैं, like the cardiac doctors, like the pediatrician, gynecologists, ENT surgeons, and you know the other specialties जो doctors हैं, उनको भी वही चाहिए, क्योंकि ये अब बीमारी asymptomatic भी है. You never know कि ये क्या हो रहा है. अब मैं आपको एक बात बताता हूँ कि यहाँ पे शेख जायद हॉस्पिटल के अंदर एक डॉक्टर, गायनी की डॉक्टर ने एक के सीजर कर दिया, और उसके बाद किसी तरह से उनकी बातों में पता लगा कि उनके हस्बैंड बाहर से आए हुए हैं. अब इन हालात में उन्होंने जब ये किया, अपना टेस्ट कराया उन खातून का, तो वो कोरोना पॉजिटिव आया, तो तमाम डॉक्टर्स जो है वो परेशान हो गए कि ये क्या हुआ. इसी तरह से कराची में एक दो एनेस्थेटिस्ट को, उनको कॉल किया गया कि जी एक सीजर करनी है, उनको आए, उनके इनलॉज ने उनको मना कर दिया कि आप नहीं जाएंगी विदाउट प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स. नाउ दिस सिचुएशन इज हैपनिंग फ्रॉम द लास्ट 2 वीक्स. तो अब जब मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि खुदारा गवर्नमेंट जो है वो करे. अब हमने जो है ये ढूंढा है, लाहौर से कराची में भी कुछ लोग अब ये PPE बना रहे हैं, और वो हमने उनको ऑर्डर किया है, वो कुछ बना रहे हैं, हम कुछ आहिस्ता आहिस्ता जैसे हमें मिलेगा हम उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अपने डॉक्टरों में और लोगों में, ताकि हम अपनी मदद आपके तहत तो कुछ कर सकें. और हम साथ साथ ये भी कोशिश करते हैं कि ये इतना अनफॉर्चुनेट क्वेटा का जो वाकया हुआ है, अगर आप इस तरह नहीं करेंगे, मैंने इसी चीज के लिए वॉर्न किया था कि ये जो हमारे यंग डॉक्टर्स हैं, ये एहतजाज में ना चले जाएं, ये कोई अपना काम ना छोड़ दें, तो वो जो जिसका डर था वही हुआ. और फिर हुकूमत ये कहती है कि उनको नहीं करना चाहिए. मैं तो हाथ जोड़ के कहता हूँ तमाम डॉक्टरों को कि ये हमारी लड़ाई इनसे नहीं है, मरीजों के साथ हमारा काम है मरीजों को देखना, हमारा काम है इस वक्त. और इस वक्त हमारा जो काम यही है कि अवाम हमारे ऊपर उम्मीद करके बैठी हुई है, हम पे आसरा है और अल्लाह पे आसरा है कि अल्लाह ताला हमारे जरिए जो है ये काम ले रहा है, तो हमें इस तरह नहीं करना चाहिए. लेकिन बात सारी होती है, हर चीज की एक इंतहा होती है, एक हद होती है, कि आपने उनको मजबूर किया कि वो रोड पे आए,
और उसके बाद आपने उसको टैकल नहीं किया, ये आपका फेलियर है, ये गवर्नमेंट का फेलियर है कि आप उसको टैकल करते, एमिकेबली उसको हैंडल करते, आप उसको कमरे में लाते, उनसे बात करते, उनका क्या प्रॉब्लम था? उनको ये तो नहीं कह रहे थे कि साहब हमारी तनख्वाहें डबल कर दें, हमारी ये कर दें, वो कर दें। दे आर जस्ट आस्किंग फॉर देयर प्रोटेक्शन, और प्रोटेक्शन ये थी कि वायरस से हमें प्रोटेक्ट किया जाए। तो आपने उनको मारा है, उनको अरेस्ट किया है, मैं कंडेम करता हूं, मैं उसको पुरजोर एहतजाज करता हूं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से, और उनसे डिमांड करता हूं कि फौरी तौर से उन डॉक्टरों को रिहा किया जाए। और सबसे बड़ी बात, आपको एक बात मुझे याद आ गई है, इस वक्त तमाम डॉक्टर्स, जो बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जिनका दिसंबर में 2019 दिसंबर में उनकी पीएमडीसी रजिस्ट्रेशन मनसूख हो चुकी है, मनसूख नहीं बल्कि खत्म हो चुकी है, उनको रिन्यूअल की जरूरत है। वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब मैं अगर काम कैसे करूं, मेरे तो पीएमडीसी एक्सपायर कर गया है मेरी रजिस्ट्रेशन। तो वो डॉक्टर्स परेशान है। फिर तकरीबन 11,000 से 15,000 डॉक्टर्स, नौजवान डॉक्टर्स जिन्होंने अभी ग्रेजुएशन एक दो महीने उनका रिजल्ट आया, वो पास हो गए, वो डॉक्टर बन गए, लेकिन पीएमडीसी बंद है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने उनको कहा है कि जी उसको खोला जाए, लेकिन आज भी उनसे उनकी डेट लगी हुई थी, आज भी हुकूमत ने उसको खोलने की इजाजत नहीं दी है, रजिस्ट्रार को बैठने की इजाजत नहीं है, उनके एम्प्लॉयज को वहां अंदर जाने की इजाजत नहीं है। तो ये काम कैसे चलेगा? अगर आप ये 11,000 नए डॉक्टर्स हैं, इनको आप इनसे काम लें, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि हुकूमत कैसे काम कर रही है। इन 11,000 या 15,000 डॉक्टर्स जो फ्रेश डॉक्टर्स हैं, ये आपका एज ए वॉलंटियर्स आपके काम बन सकते हैं, अवाम को फैसिलिटेट, अवाम के लिए इन डॉक्टरों को फैसिलिटेट करें, अवाम का सोचें, कभी भी अवाम का नहीं सोचा गया, ये बहुत अफसोस की बात है। सर बिल्कुल, और सेकंडली सर ऑब्वियसली यू नो गवर्नमेंट हैज मेड आइसोलेशन वार्ड्स एंड एवरीथिंग, बट सर उसकी इफेक्टिवनेस सर आपकी नजर में कितनी है? बिकॉज आई हैव हर्ड एंड सो हैज द मीडिया एज वेल रिपोर्टेड दैट पीपल हैव लेफ्ट द आइसोलेशन वार्ड्स, सो व्हाट इज योर टेक ऑन दैट? देखिए बात सर ये है कि द प्रॉब्लम इज कि देयर इज अ हैरासमेंट, पब्लिक अपना टेस्ट नहीं कराना चाहती है, पब्लिक को जब प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो जाती है, और यही बहुत डेंजरस बात है कि अगर ये बात हो गई तो आपको मसला बनेगा। सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है सर, फाइनेंशियल इंपैक्ट जो है वो कोरोना वायरस का ऑन डॉक्टर्स, वो कैसे आप देख रहे हैं सर? I'm sorry, please repeat the question. Sir, I'm talking about the financial impact of coronavirus on medical health professionals. میرا خیال میں دیکھیں دی پرابلم از کہ ڈاکٹرز کے ساتھ ابھی بہت زیادہ پرابلمس آنے ہیں. ابھی انہوں نے سندھ کے اندر یہ کیا ہے کہ دے ہیو ڈیٹیکٹڈ 10% فار کرونا فنڈز فرام دی ڈاکٹرز, اور یہ صرف سندھ میں ہوا ہے. وہ احتجاج کر رہے ہیں, انہوں نے مجھے کال کیا ہے, اینڈ دے ہیو پروٹیسٹڈ کہ بھائی یہ پی ایم اے کیا کر رہی ہے, ہماری تنخواہ کٹ رہی ہے. اینڈ ایز کمپیئر ٹو اگر اس کو دیکھیں, اس کے برخلاف جو پنجاب والوں نے, پنجاب گورنمنٹ نے ڈاکٹرز کی تنخواہیں ایک مہینہ بونس دے دیا ہے ان کو. اب پاکستان میں دو صوبے میں ڈفرینٹ طریقے کار ہے, تو سندھ کے جو ڈاکٹرز ہیں وہ بہت ڈی مولرائز ہو گئے ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے وہاں پہ دیا. ایون کہ اسلام آباد میں گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ اسلام آباد کے ڈاکٹر کو ایک مہینہ کے اضافی تنخواہ دی جائے گی. تو دس از اے گڈ تھنگ کہ ان کو اچھا ہے, ان کو انکریجمنٹ مل رہا ہے, بٹ آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ صرف ایک جگہ پہ ہونا چاہیے. دس کین بی اے یونیفارم پالیسی, دس شوڈ بی اے یونیفارم پالیسی, تاکہ یہ تمام ڈاکٹرز جو کام کر رہے ہیں وہاں پہ ڈاکٹرز وداؤٹ پروٹیکٹیو اکوپمنٹس کام کر رہے ہیں, لیکن ان کو جو ہے وہ ان کو کیا نہیں جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فائنینشیل کرائسس, ان کی بھی فیملی ہے, ان کو بھی سارا کچھ دیکھنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو زیادہ ان چیزوں کی ضرورت ہے کہ وہ ان کی انرجی مینٹین رہے, ان کا بیک سپورٹ مینٹین رہے, تاکہ وہ جو ہے اپنا پیس آف مائنڈ ہو کے عوام کی خدمت کر سکیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہی فارمولا ہے. حکومت کو اس کو سوچنا چاہیے کہ گورنمنٹ یہ سوچے کہ ڈاکٹر شوڈ بی پروٹیکٹڈ ان آل ریسپیکٹ. سر آپ کے ڈیمانڈس کیا ہیں پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے گورنمنٹ سے ڈاکٹرز کے سپورٹ کے لیے؟ دیکھیے گورنمنٹ سے صرف ہمارا یہی سپورٹ ہے, یہی ڈیمانڈ ہے کہ ڈاکٹرز کو پروٹیکٹ کریں. ڈاکٹرز کی جو ریکوائرڈ چیزیں ہیں جو کہ وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر دیتے ہیں, جس میں پی پی ای مین ہے, اس کے علاوہ جو باقی چیزیں ہیں وہ کریں. پھر ڈاکٹروں سے جو ابھی چائنیز سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر سے 4 گھنٹے سے زیادہ ڈیوٹی نہیں ہونی چاہیے, تو ان کو 4 گھنٹے تک محدود کریں, ڈاکٹروں کو فوری طور پر ریلیف دیتے جائیں,
वो जो डॉक्टर जो कि थक रहा है, जिसमें थोड़े सी प्रॉब्लम्स हैं, उनका टेस्ट कराया जाए, बल्कि जितना भी हो सके कि जो कोरोना के मरीज देख रहे हैं खासकर, उनका तो तमाम का टेस्ट कराना चाहिए, ताकि आप अपने आवाम को भी बचाएं। और ये सारा काम इसलिए होगा कि मरीज का एट द एंड मरीज का जो आपने फायदा पहुंचाना है, गवर्नमेंट की सारा पूरी जिम्मेदारी है कि अपने आवाम की जान और माल की पूरी जिम्मेदारी गवर्नमेंट पे आयद होती है। तो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को चाहिए कि इस वक्त जो लड़ाई है वो कोरोना वायरस वर्सेस डॉक्टर है। अगर डॉक्टर से असलाह के साथ नहीं लड़ेंगे, और उनका असलाह जो है वो उनकी तमाम वो चीजें जिसपे हम डिस्कस कर रहे हैं, अगर वो नहीं हुआ तो कैसे करेगा? और डॉक्टर्स को की एनर्जी को बूस्टअप करें, डॉक्टर्स का सेहत का ख्याल करें, उनको देखें कि वो कितना फिट है, तो फिर मैं समझता हूँ कि ये हम लड़ाई लड़ सकते हैं। और मैं हमेशा, हमारी कोई और डिमांड नहीं है, ये डिमांड ये है कि बहसियत मैं समझता हूं कि सेक्रेटरी जनरल पीएमए जो कि पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदा जमात है, मैं दरख्वास्त करूंगा प्राइम मिनिस्टर साहब से दोबारा कि जी इसकी यूनिफॉर्म पॉलिसी बनाए। हर आदमी टीवी पे आके एक एक बयान दे देता है, मैं समझता हूं कि इमरान खान साहब की बात सब सुनेंगे और उनको समझेंगे लोग, तो वो रात में आके ओवरऑल जो दिन भर में जो कुछ हुआ है उसकी बात करें। इमरान खान साहब अपने पास ये सारी चीजें रख लें, वो हेल्थ मिनिस्टर भी है, उनके पास पोर्टफोलियो, तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा होगा। और एक यूनिफॉर्म पॉलिसी वो करें हर जगह पे, और इसी तरह से एक यूनिफॉर्म पॉलिसी जो कि इसके आफ्टर इफेक्ट्स हो रहे हैं लॉकडाउन के, तो हमारे आवाम को भी चाहिए कि एक डिसिप्लिन और हाइजीन मेंटेन करें। इस मौके पे हमें कुछ सीखना भी पड़ेगा, और उसके तहत जो गवर्नमेंट को चाहिए, जो एनजीओस को चाहिए कि एक यूनिफॉर्म पॉलिसी बनाए कि ये राशन किसको देना है, और ये ना हो कि एक आदमी को तीन तीन जगह से राशन मिल जाए और एक आदमी को कहीं से भी राशन ना मिले। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, हमें अभी सीखना पड़ेगा, कोई बात नहीं, अगर देर भी हो गई अभी भी हम बैठ के सीख सकते हैं और इसको एक यूनिफॉर्म तरीके से ये दो चीजों को कर सकते हैं। आप राशन को ये करें और इसके कंट्रोल के लिए एक यूनिफॉर्म पॉलिसी बनाए, और राशन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एक यूनिफॉर्म पॉलिसी बनाए, ताकि हम डिसिप्लिन होके इसकी इस कौम की हम खिदमत कर सकें। सर लास्टली मैं बस आपसे एक शॉर्ट मतलब पब्लिक मैसेज दिलवाना चाह रही हूँ फॉर पीपल टू हाउ टू स्टे प्रोटेक्टेड फ्रॉम कोरोना वायरस। देखिए मैं समझता हूँ कि आवाम से मेरी सिर्फ एक दरख्वास्त है कि अपनी मदद आप वो करें। एक जो है मैं हमेशा एक जुमला कहता हूँ कि ये जो एक वक्त लिखा हुआ है हमारा, एक हमारा वक्त है कि जिस दिन हमारी मौत होनी है वो तो हो जाएगी, उसको हम इनकार नहीं करते, बट डोंट डाई बिफोर योर डेथ। अगर आप एहतियात नहीं करेंगे, ये बीमारी एक से दूसरे को लगती है, तो इसका तरीका यही है कि कम से कम आप 5 फीट 6 फीट 4 फीट कम से कम आप जितना हाथ फैलाते हैं, उस हाथ फैलाने पे तक आप बैठ के अपने घर में भी लोगों के इतनी डिस्टेंस से बात करें, इनसे मिलें, तो मैं समझता हूँ कि आप महफूज रहेंगे। दूसरी बात यह है कि आपको कोई आके नहीं बचाएगा, खुदा ना खास्ता कि जब आप बहुत सीवियर बीमार हो जाएंगे, सिवाय कि अल्लाह ताला के। लिहाजा आप एहतियात करें, एहतियात इलाज से बेहतर है, इसकी कोई स्पेसिफिक दवा मौजूद नहीं है। अपने हाथ को बार बार धोएं, अगर आप नहीं धो सकते हैं तो अपने हाथ को कंट्रोल में रखें, मुंह की तरफ मत ले जाएं, क्योंकि ये बीमारी आंख नाक और मुंह के जरिए आपके जिस्म में दाखिल हो जाता है। और छोटी मोटी जो नजला जुकाम होता है उसके लिए ये कि अपने आप को आइसोलेट कर रहे हैं, अच्छा खाना खाइए, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाइए, कुव्वत मदाफियत बढ़ाइए, और जब आपको सांस की खुदा ना खासा तकलीफ शुरू हो जाए तो फौरी तौर पे एक डॉक्टर है उन्हीं के साथ आप रابطہ करें, क्वालिफाइड डॉक्टर से, वो आपको बता सकेंगे क्या करना हो। जी सर, थैंक यू सर सो मच फॉर योर टाइम एंड आई रियली अप्रिशिएट दिस। आई थिंक हमारे सुनने वाले भी इससे जरूर इस्तेफादा लेंगे, और थैंक यू सर सो मच फॉर योर टाइम। थैंक यू, अप्रिशिएट ऑल द एफर्ट्स बाय पाकिस्तान मेडिकल सर। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच।